दोस्तों, क्या आप जानते हैं आपके फ़ोन में एक ऐसी खुफिया सेटिंग है जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। यानी अगर आपके मोबाइल स्पीकर का साउंड बहुत कम होने लगा है, बिल्कुल ना के बराबर आवाज़ आ रही है, आप सुन नहीं पा रहे हो, तो ये जो खुफिया सेटिंग है इसकी मदद से आप अपने मोबाइल स्पीकर का साउंड बहुत ही ज़्यादा बढ़ा सकते हो। कोई भी थर्ड पर्सन देख के चौंक जाएगा, यानी मोबाइल स्पीकर का साउंड डीजे जैसा हो जाएगा। सिंपल ट्रिक है, बस आपको ध्यान से देखना एंड तक। मगर हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। तो आइए देखते हैं वो कौन सी सेटिंग है जिससे आप अपने मोबाइल स्पीकर का साउंड बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो मोबाइल स्पीकर का साउंड बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है सेटिंग ओपन करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं सर्च का ऑप्शन दिया है। सिंपली यहाँ सर्च करना है एक्सेसिबिलिटी, ACC। जैसे ही आप लिखेंगे आपके सामने एक्सेसिबिलिटी आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं 3 गो एक्सेसिबिलिटी दिया हुआ है, 1 2 3। आपको सिंपली बीच वाले यानी कि दूसरा नंबर वाला जो एक्सेसिबिलिटी है उस पर क्लिक करना है। एक्सेसिबिलिटी में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। फिर आप यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन दिया है ऑडियो एडजस्टमेंट। सिंपली इस पर क्लिक करना है। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो ऑप्शन है मोनो ऑडियो, ये हर फ़ोन में दिया हुआ रहता है, तो सिंपली इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद मोबाइल स्पीकर का साउंड बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा और आपके स्पीकर से कम आवाज़ आ रही है तो तभी ये काम करेगा।